हम लोग फिल्टर लगाएंगे तब देखिए हम लोग का गाँव का नजारा पानी कैसे हो रहा है। यहाँ पर स्विमिंग पूल बन गया है। इधर स्विमिंग पूल है, इधर भी मत कर गाड़ी हो जाएगा फिर सत्यानाश। देखिए उधर हम लोग का गांव है, कितना पानी हो रहा है, मजा मजा। फिर हम लोग को पानी के बाद का नजारा दिखाएंगे कैसे होता है कैसे नहीं। पास से आ रहे हैं भैया, वाटर पार्क खेल है वाटर पार्क भाई, वाटर पार्क है।